शांति। यस, सो टुडे वी आर हैविंग गेरंड संहिता एज अवर फर्स्ट सेशन एंड वी वर दैट इन दैट फिफ्थ चैप्टर ऑफ प्राणायाम एज वी वर डूइंग द प्री रिक्विजिट्स वी विल कंटिन्यू अहेड फ्रॉम द 16th श्लोक इफ यू टेक द फिफ्थ चैप्टर wherein we are going to start with the diet factor. Yeah. In your book, it may be page number 136. Yeah. Mitaharam vinayastu yoga arambham tu karayet nana rogo bhavetasya kinchit yogo na siddhyati. It's very clear here. He who starts the practice of yoga without having a proper control on his diet will lead himself to suffer many of the different kinds of diseases. And when it is said, kinchit yogo na siddhyati, a person who cannot control his diet or have mitahar will never success in yoga. And this is very true. I myself have gone through this, and later on, after suggestion from my teachers, when I tried to bring about this kind of regulation in my diet, there were many changes I could see, and literally today I have only 2 meals in a day where there is no meal in the evening, and still I don't feel any kind of, you know, weakness or anything like that. Okay. अभी मैं तो 3 समय का खाना नहीं खाता हूँ, सिर्फ 2 बार खाता हूँ, तो मे बी दैट विल बी लाइक लेस सप्लीमेंट ऑफ द एनर्जी टू द बॉडी. वी ऑल शुड नो दैट ईटिंग मोर फूड लीड्स टू प्रॉब्लम्स रादर नॉट ईटिंग फूड. सो दिस आइडिया हैज टू बिकम, इसलिए तो कहते हैं ना कि आज हमारे पूरे संसार में भूखमरी से इतने लोग नहीं मरते होंगे जितना ज्यादा खाने की वजह से मरते हैं. सो दिस इज द फैक्ट. अब देखो यहां से शुरू होता है कि व्हाट आर द थिंग्स दैट यू शुड ईट एंड व्हाट आर द थिंग्स यू शुड नॉट ईट. इफ यू सी द नेक्स्ट 17th वन, शाल्य अन्नम यव पिष्टम वा तथा गोधूम पिष्टकम मुद्रम माश्चण क आदि शुभ्रम च तूषवर्जितम. अ योगी शुड अवॉइड और ट्राई टू ईट द फूड विच इज प्रिपेयर्ड फ्रॉम द राइस फ्लोर और बार्ली वीट ग्राम ब्लैक ग्राम हॉर्स ग्राम विच शुड बी क्लीन एंड फ्री फ्रॉम हस्क. Now, yogis should eat food prepared from rice, flour, barley, and wheat. Ab ye rice, flour, and barley and wheat, these are all our staple diets. If you take note of green gram, black gram, horse gram, kala chana, hara chana, even moong ki baat aayegi aage. So, this have been advised to eat. And at the same time, it has been told that they should be clean and free from husk. Husk is the covering of that horse gram, black gram, green gram. In fact, if you go through the understanding of Ayurveda, or if you go through the other understanding of diet, you will come across this understanding that you should be eating the grams along with the husk, or you will be told that you should be eating it with the covering. You should prepare the food with that covering and you should eat it. Ek philosophy hai,
कि जैसे बीज दग्ध हो जाता है तो उसका जो छिलका होता है या उसका जो शरीर होता है, उसके जो आउटर लेयर होते हैं, वो खुद ही उसको छोड़ देते हैं। इसका मतलब आउटर लेयर के अंदर बहुत जान होती है। एंड इट हैज बीन प्रूव्ड साइंटिफिकली ऑल्सो कि व्हेन यू आर ईटिंग दिस काइंड ऑफ ग्राम्स अलोंग विद द हस्क, इन द हस्क यू विल फाइंड सर्टेन अमाउंट ऑफ प्रोटीन्स और the other things or minerals and all available in more content rather than the internal seed. But now here it is clearly told to us that a yogi or a yogi to be should avoid it and he should not be eating it. तो सीधी सीधी बात आ जाती है, आप बोलेंगे कारण क्या हो सकता है, why one should not eat? सबसे पहली बात, when I said that philosophically a person when goes to death, the body goes to the nature and the soul is released and it takes up the other body in order to continue with the karmic phala. In the seeds also it is said ke they are together only to give rise to another understanding of the, what you can say, the process of their karmas, you can say. The moment they are burnt, it is said that they are leaving there. जैसे कि आप चना ले लो, सिंगदाना ले लो, अगर आप उनको भून देते हैं तो आपको पता चलेगा कि ऊपर का जो छिलका है वो अपने आप लूज हो जाता है. Maybe that is the nature of the same. लेकिन उसकी वो philosophical understanding है कि वो दोनों अलग हो गए एक दूसरे से. जहां बीज दग्ध हो गया यानी बर्नट सीड विल लीव इट्स अदर एसेसरीज टू मेक फॉर द फर्दर प्रोग्रेस, इट इज गॉन, इट इज डन. खैर ठीक है, लेकिन अंदर का खा लो और बाहर का छोड़ दो, अंदर का खा लो और बाहर का छोड़ दो, इसमें एक अर्थ ये भी निकलता है कि यू आर नॉट ईटिंग दैट थिंग विच इज मेकिंग यू मोर स्टिमुलेटेड, मोर एक्टिव, मोर एनर्जेटिक एंड मोर राजसिक. That means the rajasic tattva in the external layer is more and the internal layer is devoid of that. So what is required for our body to sustain and continue with the yoga sadhana? The internal layer is more than enough rather than going for the understanding of the eating of the external layer also. Kyunki ye sawal kai baar students se bhi puche jate hain ki sir kyun nahi khana chahiye? जबकि नेचुरोपैथी में वगैरह सब तो हमको बोलते कि आप छिलके के साथ में खाया करो, छिलके को निकाल के फेंका मत करो. नेचुरोपैथी में तो इस हद तक चले जाते हैं कि वो बोलते हैं कि कटहल और अनानास ये दो फ्रूट के छिलके मत खाओ, बाकी सारे छिलके खाओ. दे गो टू दिस एक्सटेंट, इवन ईटिंग द पील ऑफ द मैंगो एंड द ऑरेंजेस एज वेल. कभी कभी ये हजम नहीं होता है. वी से के we can't take it as it is. जैसे आप बोल रहे हो कि we never eat, we throw it them. बोले नहीं, उसको dry करके उसका अलग product बना के वगैरह आप consume कर सकते हैं. Said and done. But this is the fact here कि we should not be eating the external covering along with that seed. Now comes the understanding related to the vegetables. Sarvai, sorry, just a small thing. हाँ. The food prepared from rice, फ्लावर और बार्ले एंड वीट. ये फ्लावर हाँ. मतलब क्या चीज है? आटा. नहीं, आटा लेकिन किस चीज का भाई? इसका वीट का हो या फिर बार्ली का हो या फिर राइस का हो. अच्छा अच्छा, ओके, दैट वे. या और अच्छा हाँ, और ये ग्रीन हाँ. ग्राम मतलब ग्रीन ग्राम हरा चना क्या? मूंग. हरा चना भी हो सकता है, मूंग भी हो सकता है, दोनों हो सकते हैं. हाँ. बंगाल में देखो आपको हरा चना ज्यादा मिलेगा, बिहार बंगाल साइड में जी. तो दैट इज देयर. देन ब्लैक ग्राम इज देयर, और ये हॉर्स ग्राम बोलते हैं. हॉर्स ग्राम थोड़ा सा काबुली टाइप के नेचर का रहता है, बट एट द सेम टाइम, अच्छा, आई मे बी रॉन्ग ऑल्सो, बट एट द सेम टाइम इट इज अनदर टाइप ऑफ चना ओनली. हाँ, ब्लैक ग्राम तो वो जो अष्टमी की पूजा जो होती है उसमें प्रसाद में बनाते हैं. हाँ, है ना, वो काला चना जो है वो तो क्लियर है. वैसे वही चीज हॉर्स ग्राम भी मानी जाती है, पता नहीं. हाँ. तो
अच्छा, बट आप मोटा मोटा क्या हम ये कह सकते हैं कि चने ऑफ ऑल टाइप्स आर रिकमेंडेड? रिकमेंडेड, बट एट द सेम टाइम जो आप छोले बता रहे हो बनाने के लिए, जो छोले के लिए जो आप काबुली चना यूज करते हैं, दैट इज नॉट गुड। दैट इज नॉट गुड। आई आल्सो थॉट कि हाँ, यूजुअली दैट इज छोले नॉट का गुड जरा। हाँ ना, वो जो है दैट इज नॉट गुड फॉर हेल्थ। दैट इज अच्छा नॉट टू अ ग्रेट एक्सटेंट, इट इज नॉट एन इंडियन प्रोडक्ट। और वीट, इवन हाँ वीट जो गेहूं है, हाँ पता नहीं इसके अंदर नाम तो आया हुआ है गोधुम, और गोधुम को ही हम वीट बोलते हैं, बट जी फॉर योर इंफॉर्मेशन इवन गोधुम और द वीट इज नॉट अवर इंडियन प्रोड्यूस, इट इज एन इंपोर्टेड यस प्रोड्यूस। यस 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 करेक्ट। तो अब वो कहां से इंपोर्ट हुआ हुआ है, क्योंकि खास करके ज्यादातर ऑस्ट्रेलिया की बात की जाती है, चाइना की बात की जाती है, वहां पर इसका प्रोड्यूस बहुत ज्यादा होता है। तो अब हमारे उस जमाने में जब ये अभ्यास हुआ करता था, तो योग इतना फैला हुआ था कि कहां पर किस तरह से कैसे प्रैक्टिस हो रहा है और किस चीज का इस्तेमाल हो रहा है, तो इट वॉज वेरी विविड, वेरी क्लियर कि भाई आप इसको खा सकते हो। बट नाउ व्हेन इट कम्स टू इंडियन सॉइल एंड द वीट दैट वी आर ईटिंग टूडे ऑन द इंडियन सॉइल इज नॉट द ओरिजिनल वन, क्योंकि द काइंड ऑफ वो बोलते हैं ना, जो इसके लिए ग्लाइकोजन या ग्लूको, क्या उसका नाम याद नहीं आ रहा है अब मुझे, ग्लूटनिन, क्या ग्लूटनॉन, ग्लूटन ग्लूटन ग्लूटेन, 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 ग्लूटन इट इज रिच विद दैट ग्लूटेन विच इज नॉट गुड फॉर हेल्थ। आप जो है कुछ देर के लिए इसको भिगा के रखो गेहूं को, हम लोग जो हमारे मोहर्रम के अंदर जो खिचड़ा बनाते हैं ना, तो वो खिचड़े के अंदर सारे ग्रेन्स ले लेते हैं, लेकिन उसके अंदर जो चिकटपना जो आता है, द स्टिकी नेचर विच कम्स, इट कम्स मोर देन राइस बिकॉज ऑफ दिस वीट। तो वो ऐसा कहते हैं कि इसके अंदर ऑब्वियसली दैट इज गुड फॉर मसल्स, दैट इज गुड फॉर एवरीथिंग रिलेटेड टू द फिजिकल स्ट्रेंथनिंग, बट व्हेन इट कम्स टू डाइजेशन एंड इट्स एसिमिलेशन टूवर्ड्स द बॉडी फॉर द अदर थिंग्स, इट इज नॉट गुड फॉर हेल्थ। अब ये जो है हमारे लेटेस्ट जो डाइट के ऊपर के जो लेक्चर्स मिलते हैं या फिर ये मिलते हैं, तो हमको कहा जाता है कि भाई ग्लूटेन फ्री ऐसे वैसे जो है ये चीजों को आप ज्यादा अपनाया करो, लेकिन इफ यू सी वीट इन टूडेज प्रोड्यूस जो पंजाब, क्योंकि आजकल जो है टू प्रोड्यूस मोर ग्रेन्स द हाइब्रिड नेचर हैज ऑल्सो कम इन, एंड मे बी बिकॉज ऑफ दैट दिस प्रोड्यूस ऑफ द वीट विच वॉज द ओरिजिनल वन दैट हैज बीन कंप्लीटली कंप्रोमाइज। जवार ले लो, बाजरा ले लो, मेरे बचपन के अंदर जो जवार का दाना और बाजरे का दाना हुआ करता था, आज के डेट में अगर कभी जवार बाजरा लाते हैं वो उसका डबल दिखता है। तो व्हेन वी सी ऑल दिस थिंग्स देन द थिंग्स बिकम क्लियर के बिकॉज ऑफ दोस साइंटिफिक रिसर्चेस एंड ऑल वी हैव इंक्रीज द साइज ऑफ द सीड, बट एट द सेम टाइम द न्यूट्रिएंट लेवल एंड द काइंड ऑफ एक्लेमेटाइजेशन टू द बॉडी हैज बीन डेटोरिएटेड कंसिडरेबली। तो कहीं ना कहीं यहां जो बातें की जा रही है वो हमको ये भी देखना चाहिए कि वो हाइब्रिड ना रहते हुए नेचुरल कितना है। तो ये सारी चीजें, और उस जमाने में तो कोई केमिकल से प्रोड्यूस हुआ नहीं करता था, कोई यूरिया बोलो या फिर और किसी प्रकार का उसमें जो है देयर वाज नथिंग एडिशन लाइक दैट, बट इन टुडे सिनेरियो विदाउट दैट वन कैन नॉट प्रोड्यूस, ऐसी सिचुएशन आ गई। पीपल से दैट वी आर डूइंग ऑर्गेनिक फार्मिंग एंड ऑल, बट वो ऑर्गेनिक फार्मिंग के नाम के ऊपर वही चल रहा है। तो दिस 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 बिकम्स वेरी डाइसी एंड वी नीड टू बी वेरी केयरफुल। बट एट द सेम टाइम लेट मी टेल यू वन मोर थिंग, ये बात गुरुजी ने बताई थी, उन्होंने कहा देखो जिंदा रहने के लिए खाना पड़ेगा, और जो तुम्हारे सामने है ऐसा समझो कि ईश्वर ने तुमको अभी इस वक्त यही दिया हुआ है और उसको ग्रहण कर लो, और योग का अभ्यास करो, शरीर का क्या होता है उसकी चिंता मत करो, अपने साधना की ओर लग जाओ, बस इतना ही साधन तुम्हारे पास अवेलेबल है, तो जो साधन तुम्हारे पास अवेलेबल है उसका सदुपयोग करो, उसके ऊपर चर्चा क्यों करते हो। तो अब वो जब उन्होंने ऐसी बात कह दी तो फिर उसके ऊपर जो है डाइट के ऊपर चर्चा ही खत्म हो गई, बोले ये सब बेकार की बात है, अब क्यों बात करना है इसके ऊपर,
तो बोले सर लेकिन शरीर जो है हमारा जो साधन है वो कमजोर पड़ जाता है। तो बोले वो कमजोर इसलिए पड़ जाता है क्योंकि तुम्हारे कर्म ऐसे हैं और वो कमजोरी का सामना करने के लायक के ही है, इसलिए वो कमजोर पड़ जाता है। अपने कर्मों को सुधारो और शरीर के ऊपर उतना ध्यान मत दो। अब वो जब ऐसी बातें शुरू कर देते थे तो सब खामोश हो जाते थे, सब बोलते थे सर के नाद में लगो मत, अब साइलेंट रहो। तो इट वॉज लाइक दैट। तो ही वॉज वेरी फर्म बिलीवर इन द कर्म थियरी, द लॉ ऑफ कर्म एंड वॉट एवर इज अवेलेबल दैट यू शुड कंज्यूम। देर इज नथिंग गुड और नथिंग बैड, वॉट एवर इज अवेलेबल दैट इज अवेलेबल फॉर यू, सो यू ईट दैट। एक बार तो उन्होंने सामने वाले को ऐसे बोल दिया, मुझे ये पसंद नहीं, ये पसंद नहीं, ये पसंद नहीं, तो मैं क्या खाऊं? बोले तुमको क्या पसंद है? मैं कभी कभार जो है ये राइस और ये दाल जो है उबाली हुई मैं खा लेता हूं, उसमें नमक उमक भी नहीं डालता, मुझे वो थोड़ा देर के लिए वो चल जाता है, लेकिन बाकी की ये चीजें मैं नहीं खाता। तो उन्होंने अब मजाक में कहा, मस्ती में कहा, भगवान जाने, लेकिन चेहरे पर बिल्कुल जो है ना मस्ती का भाव नहीं था उनके। और उन्होंने कहा तुम घास खाया करो। तो सामने वाला हंस दिया, बोले गुरुजी, बोले हाँ तो क्या हुआ, क्या घोड़ा घास नहीं खाता है, गाय भैंस घास नहीं खाते हैं, क्या वो जीवन अपना जीते नहीं है? तुम खा के देखो तुमको कैसा लगता है, तुमको एहसास होगा। अब उन्होंने जो बोला ना उसके आगे उसने तो कुछ बोला नहीं, हम भी अचंभित रह गया। और उस समय चेहरा सर का ऐसा था कि इट इज बेटर दैट वी डोंट स्पीक एनीथिंग एंड वी सिट क्वाइटली, क्योंकि वो कभी कभी गुस्सा भी हो जाते तो बराबर से सुना देते सामने वाले। तो कहीं ऐसा हो सकता है कि जब तुमको ये चीजें पसंद नहीं, ये चीजें पसंद नहीं, और तुमको सिर्फ ये एक दो चीजें पसंद है, और तुम फिर बोलते हो कि मुझे क्या खाना चाहिए, तो सर ने ऐसा दिया कि वो आगे कुछ पूछे ही नहीं। तो हमने उस बंदे को ये भी पूछा कि तुमने घास खाया? तो बोले नहीं सर, वो तो सर ने ऐसे क्यों बोल दिया पता नहीं, मैं तो दुखी हो गया उस बात से, बट एट द सेम टाइम मैं क्यों घास खाने लगा, मैं क्या जानवर थोड़ी ना हूं। लेकिन हमारी कभी हिम्मत नहीं कि सर को जाके ये पूछे कि उन्होंने ऐसा जवाब क्यों दिया। लेकिन उन्होंने ये बात अभी कभी किसी को बोली नहीं। उन्होंने खुराक के बारे में भी कई बार वो लेक्चर देते, कई बार वो बोलते कि ऐसे खाना चाहिए, वैसे खाना चाहिए, लेकिन ये बात कभी उन्होंने नहीं बोली। लेकिन उस बंदे को वो बोली और उन्होंने उस बात को कभी छेड़ा भी नहीं। और वो पता नहीं मेरे भी कभी दिमाग में आया नहीं कि मैं बाद में उनसे पूछूं। ऐसा है। तो कभी कभी ये जो गुरुजन जो होते हैं ना, वो सामने वाले को सबक सिखाने के लिए वो कब क्या जवाब दे देंगे और कैसे बोलेंगे, अब वो सामने वाले को समझ में आए या फिर उसको टालने के लिए बोल दिया होगा कि अब तुम जाओ कुछ पूछो ही मत मुझसे, ऐसे भी हो सकता है। तो दिस इज द थिंग। एनीवेज लेट अस गो अहेड एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट आर द वेजिटेबल्स और द काइंड ऑफ वेजिटेबल फ्रूट्स और ईटेबल्स दैट वी आर सपोज टू ईट। पटोलम सूर्णम माणम कक्कोलम च शुकशकम द्राडिकम कर्कटिम रंभाम डुंबरी कंटकंटकम। नाउ सी हियर, पटोलम इज ए काइंड ऑफ कुकुम्बर, स्मॉल कुकुम्बर। सूर्णम, ये सूर्ण जो है आंध्र प्रदेश में ज्यादा करके मिलता है, जिसको कंद भी कहा जाता है। खास करके ये साउथ इंडियंस लोग जो है अपने सांबर में कट करके उसको डालते हैं, हमारे साइड के लोग तो नहीं खाते। एक बार हमने कभी खाया नहीं, तो मैंने पूछा यार ये सूरन होता कैसा है, दिखने में कैसा होता है? तो किसी ने मुझे बोला मदर इंडिया फिल्म देखी है? मैं बोला हाँ देखी है। तो बोले उसमें नरगिस जो है अपने बच्चों को खिलाने के लिए ना वो मट्टी खोद खोद के उसमें से कुछ कंद निकालती है, देख ले एक बार वापस। मैंने हकीकत में मदर इंडिया फिल्म उसके लिए देखी मैंने फिर से एक बार, और देखा तो ये है। फिर इसके बारे में इंक्वायरी की तो बोले हाँ सूरन तो मुंबई के मार्केट में एपीएमसी मार्केट के अंदर तो रोज के रोज ट्रक के ट्रक भर के आते हैं, लोग बहुत शौक से खाते हैं खाने वाले। लेकिन आपको एक बात बता दूं, दिस सूरन इज वेरी गुड फॉर फीमेल्स हु आर हैविंग मेनोपॉजल प्री सिम्टम्स, उसको याम फ्रूट बोलते हैं। तो फॉर देम फॉर देयर हार्मोनल इश्यूज दिस इज वेरी गुड फॉर देम, बट एट द सेम टाइम इट इज नॉट गुड फॉर मेल्स। इट लीड्स टू certain issues related to prostate glands, and in future the male when he grows up in the sense when he ages maybe around 50 55 60, the person who eat lot of suran, it has been found that they are being diagnosed with these diseases.
जब भी आप देखेंगे ना तो डॉक्टर लोग जो है ना अपने इंडिकेशंस में या फिर आप इंटरनेट पे भी जाके देखेंगे तो द पीपल हु आर सफरिंग फ्रॉम प्रोस्टेट ग्लैंड्स इश्यूज एंड ऑल एंड अदर प्रॉब्लम्स दे आर एडवाइज्ड नॉट टू ईट सूरन एंड अवॉइड इट बिकॉज उसके अंदर के कुछ इंग्रेडिएंट्स ऐसे हैं जो इस बीमारी को बढ़ावा देते हैं ऐसा कहते हैं. तो ये एक बात हो गई. द नेक्स्ट वन यहां पर लिखा हुआ है मानम ककोलम. नाउ देयर हैज बीन नो इंग्लिश नेम गिवन हियर कि भाई ये मानम क्या है ककोलम क्या है बट एट द सेम टाइम वो सूरण पाशनम सूरण पार नाशम ये इसका नाम उन्होंने जैकफ्रूट दिया हुआ है जबकि जैकफ्रूट के नाम से पणस बोल के आगे आया हुआ है. फिर यहां पर ये जैकफ्रूट क्यों लिखा हुआ है दैट इज अगेन ए क्वेश्चन मार्क. द्राड़िका करकटिम कई बार द्राड़िका जो है दाड़िम के जैसा ना अपना दाड़िम यानी पोमोग्रेनेट जो है उसके जैसा और एक दूसरा फल आता है उसको भी कहा जाता है. फिर ये रंभा या फिर दुम्बरी कंटकंटकम ये सब मैंने ना ये कोशिश की है कि मैं जाके जो है आयुर्वेद के अंदर जो है जहां पर ये क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए ऐसे कुछ नाम है क्या तो मुझे हार्डली 4-5 नाम मिले. यहाँ पर आपको 25-30 नाम मिलेंगे. वो 4-5 नाम मिले जो ऐसे समझ में आया कि अच्छा ठीक है ये फ्रूट और ये वेजिटेबल है बट इफ यू गो अहेड एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड थ्रू अदर मीन्स ऑफ द संस्कृत नेम्स वी विल नॉट नो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस. और कई ऑथर्स ने अलग अलग ऑथर्स ने एक ऑथर हैं जिन्होंने मराठी में लिखी घेरण संहिता देवकुले बोल के हैं उन्होंने ऐसे ऐसे फल फ्रूट के नाम ले लिए कि वो आज के डेट में उगाए भी नहीं जाते और वो मिलते भी नहीं ऐसा इशू है. तो बोले चलो ठीक है छोड़ दो नो प्रॉब्लम बट एट द सेम टाइम दिस आर द फ्रूट्स दिस आर द वेजिटेबल्स विच आर सपोज टू बी ईटन. उसके आगे भी जो है आम रंभाम बाल रंभाम रंभा दंडम च मूलकम वार्ता किम मूलकम रुद्धिम योगी भक्षणम आचरेत. तो क्या क्या खाना चाहिए. अ योगी शुड ईट पटोल सूरण मान कक्कोल शूक शाक द्राड़िक करकटी रंभा दंबरी कंटकंटक आमरंभ बालरंभ रंभादंड मूलक वर्तक एंड रिद्धि. इसमें जो मूलक लिखा हुआ जो है ना वो हम लोग जो मूली खाते हैं जो व्हाइट कलर का मूली आपको मार्केट में जो मिलता है हम उसको मूली बोलते हैं. अब आपके साइड में क्या बोलते हैं पता नहीं. दैट इज देयर एंड दिस दंडा आप देखेंगे आमरंभ बालरंभ रंभा दंड. दंड का मतलब होता है उसकी डंडी जैसे कि लोटस की डंडी होती है बनाना की डंडी होती है ऐसे ये कुछ सब्जियां हैं या फिर ऐसे समझो कि कुछ झाड़ पत्ते हैं जिनके ये जो डंडियां हैं ये खाने के लिए कहा गया है. नाउ हार्डली वी नो वन सेकेंड जस्ट एक्सक्यूज मी. Yes. So what I was saying is, hardly we know ke which kind of vegetables are this that we should be eating. Even Kaivaladham has just written them in the same Sanskrit name in the English transliteration. Or translation is not been done. That is there. Ab aage dekho. Bala shakham, kala shakham, tata patola patrakam. पंचशाकम प्रशंसियाद वास्तुकम हीम लोचिकाम ही मे ईट द फाइव रेकमेंडेड लीफी वेजिटेबल्स बालशाख कालशाख पटोल पत्रक वास्तुक हीम लोचक. ये जो अभी जो यहाँ पे पांच शाख के नाम दिए गए हैं मैं आपको इसमें भी बताया था
हट प्रदीपिका का जब हम कर रहे थे तो उसमें ये नाम है जीवंती वगैरह करके उन्होंने नाम डाले हुए हैं, द टेक्स्ट इज नॉट हियर अदरवाइज आई वुड हैव रेड इट फॉर यू। ऐसे पांच शाक हैं जो खाने चाहिए और हट्टा प्रदीपिका में तो यह भी लिखा हुआ कि ऐसे पांच शाक वो भी हैं जो तुमको अवॉइड करना चाहिए, वो नहीं खाना चाहिए। तो विच आर दिस फाइव लीफी वेजिटेबल्स? बाल शाक, काल शाक, पटोल पत्रक। अब पटोल पत्रक, अब आप देखो तो पहले जो हमारा 17वां श्लोक है, 18वां नॉट 17वां, उसमें पटोलम के लिए उन्होंने वहां पर लिखा हुआ है स्मॉल कुकुम्बर। So when it is written here patolo patrakam, then वो कुकुम्बर के जो पत्ते होते हैं वो आप खा सकते हैं, that is good for the health. अच्छा, when it comes to good for health, let me be very clear, it is good for the health of the yogi. When it comes to the understanding of the common man like you and me, then it raises a big question mark. क्योंकि मेथी पालक जैसे हेवी, हमारे महाराष्ट्र में एक सब्जी होती है शेवगा, बहुत हेवी होती है, जिसमें ड्रमस्टिक्स लटकते हैं ना, जो झाड़ के जैसा होता है, ड्रमस्टिक्स आपने देखे होंगे, तो उसी के जो पत्ते हैं दे आर वेरी डिफिकल्ट टू डाइजेस्ट एंड दिस काइंड ऑफ वेजिटेबल्स हैव बीन टोल्ड टू अवॉइड नॉट टू ईट, जबकि ऑफकोर्स दे आर not easy to digest but at the same time they are very healthy physically. to aap bolenge jo physically wo healthy hai to humko to khana chahiye, but at the same time yoga point of view or yogi point of view they have been said to not to eat. to kai students aisa puchte hain, sir iske piche kya wajah ho sakti hai, kyun nahi khana hai? to hum jawab yahi dete hain ki when you eat such kind of heavy vegetables, in the first place it is not easily digestible, so lot of body strength goes towards the digestion process. आपको तो ये पता ही होगा कि जो भी आप खुराक खाते हैं उसमें हमारे शरीर की जो एनर्जी है, जो अग्नि है या जो कैलोरीज है, वो खाने को डाइजेस्ट करने में भी कंज्यूम हो जाती है. And yoga has the principles of retention of energy, not spending too much. तो एक तो एक ये वजह है. दूसरी वजह ये है कि इनकी जो गुणवृत्ति है, ये सब्जियों की जो गुणवृत्ति है, इवन पाइनएप्पल, जैक फ्रूट, इनकी जो गुणवृत्ति है वो गुणवृत्ति ज्यादातर राजसिक से होकर तामसिक है. भले वो शरीर को स्वस्थ रखती होंगी, उसमें कोई डाउट नहीं, लेकिन मन को एकदम से वो राजसिक तामसिक बना देती है. ऐसा कहते हैं कि जो भी खुराक हम खाते हैं ना, उसका तीन हिस्सों में बंटवारा होता है. एक हिस्सा होता है स्थूल शरीर, दूसरा हिस्सा होता है सूक्ष्म शरीर, और तीसरा हिस्सा होता है बियॉन्ड दिस टू शरीर. अब कारण शरीर तो हम बोल नहीं सकते उसको, बट एट द सेम टाइम यू कैन अंडरस्टैंड द कनेक्टिविटी विथ सत्व. अब जो हैवी है वो शरीर के अंदर आकर जो है अपना प्रोसेस करके इट गेट्स pushed out, and it is said that food which is not required for the body will always be thrown out. The second part of that same food, beto darwaza band karo, the second part of the same food is going to make your subtle body, and the third part of that same food is going to make your mind and intellect. और ये अपने उपनिषदों में इसका उल्लेख है. अब यहां से आप सोचना शुरू करो कि अगर थर्ड पार्ट अगर वो खुराक में है ही नहीं, फर्स्ट और सेकंड पार्ट ही ज्यादा है, और थर्ड पार्ट की अवेलेबिलिटी जो है
वो खुराक जो भी हम खा रहे हैं, जो भी न्यूट्रिएंट्स हम ले रहे हैं, या जो भी हम फल सब्जी खा रहे हैं, अगर वो उसमें बहुत कम है या है नहीं, तो सिर्फ ये शरीर को जीवन रखने के लिए जो है, जीवित रखने के लिए जो है, हम उसको खा रहे होंगे. व्हाट इज द पॉइंट? बिकॉज द गोल ऑफ योगा इज टू गो अहेड एंड हैव दैट डिस्क्रिमिनेटिव स्टेट ऑफ माइंड. हम योग सूत्र के सेकेंड चैप्टर में पढ़ते हैं, दुखम सर्वम विवेकिनः. एवरीवन शुड अंडरस्टैंड दैट एवरीथिंग अराउंड अस इज दुख ओनली, एंड उसका कारण क्या है, ये हेतु क्या है, वो समझते हुए हमको ये अंडरस्टैंड कर लेना चाहिए कि भाई हमारी खुराक भी कैसी हो. और आप देखो, अगर हम 17वें चैप्टर में जाते हैं भगवद गीता के, तो खुराक के साथ साथ आपका तप कैसे होना चाहिए, आपका दान कैसे होना चाहिए, इस पर भी चर्चा हुई है. तो जाहिर बात है कि जो हम खा रहे हैं, एक योगी की खुराक क्या है, एक क्षत्रिय की खुराक क्या हो सकती है, और एक बिजनेसमैन की खुराक क्या हो सकती है, या फिर एक शूद्र की खुराक क्या हो सकती है, ये भी जो है, इट इज अ पॉइंट ऑफ डिस्कशन एंड गोइंग मोर डीपर इनटू इट. एंड इफ यू डू रिसर्च इन द सोसाइटी, यू विल कम अक्रॉस दिस एस्पेक्ट. जितने भी जो आपको नॉलेजेबल पर्सन मिलेंगे, उनकी जो खुराक है वो क्षत्रिय की खुराक से अलग है. जो बिजनेसमैन है, वैश्य है, उनकी खुराक से अलग है, और जो शूद्र की खुराक है वो इन तीनों से भी अलग ही है. शायद आपको बड़ा अचंभित महसूस हो, लेकिन ये जो कम्युनिटी हमारे सोसाइटी में है, उनके प्रति कोई हीन नहीं है, बट एट द सेम टाइम लेट मी टेल यू कि उनकी जो खुराक है, या फिर उनकी जो इकोनॉमिकल कंडीशंस हैं, वो इकोनॉमिकल कंडीशंस को ध्यान में रखते हुए अगर आप देखेंगे ना उनकी खुराक को, तो आपको ऐसा लगेगा कैसे खाते होंगे ये लोग ये सब, ऐसे आ जाएगा आपके मन. तो कहीं ना कहीं ये सारी चीजें जो है, एक योग के प्रैक्टिशनर को अपने जीवन काल के अंदर बदलाव लाते हुए, अपने विचारों को बदल करने के लिए, उसमें वो बदलाव लाने के लिए जो है, आपको इसके ऊपर वर्क करना पड़ेगा. और शायद इसी कारण हमारे सामने आया हुआ कि भाई आप इसको समझो एंड देन पुट इट इन टू दैट अंडरस्टैंडिंग. फिर इसके आगे अगर आप देखें तो लिखा हुआ है, शुद्धम सुमधुरम स्निग्धम उदर अर्ध विवर्जितम भूज्यते सूर संप्रित्य मिता आहारम इमं विदुहु. अब यहां पर जो है मिताहार का डेफिनेशन किया गया, सो दैट वे दिस इज द डेफिनेशन ऑफ मिताहार इन गैरंड संहिता. ऐसी डेफिनेशन हमको हठ प्रदीपिका में भी मिलता है. हठ प्रदीपिका का डेफिनेशन कैसा है? सुस्निग्ध मधुर आहार चतुर्थांश विवर्जित शिव संप्रित्यै भूज्यते मिताहारस उच्यते. अब ये जो बात है वो हठ प्रदीपिका में, दोनों में कुछ खास फर्क नहीं है, सेम है. यहां पर जो चतुर्थांश विवर्जित जो लिखा हुआ है, इन्होंने यहां पर लिखा उदरम अर्ध विवर्जितम, सो दे कॉल that thing as mitahar, which is pure, sweet, lubricated and fills only half the stomach. खाली आधा पेट ही हमको खाना खाना चाहिए, और ऐसा खाना जो palatable हो and is eaten in such a way to please the god. अब please the god का मतलब क्या हुआ? शिव संप्रित ही तो हमने वहां पर हठ प्रदीपिका में भी पढ़ा. एक ट्रांसलेशन के अंदर मैंने ऐसे पढ़ा कि ये शरीर के अंदर जो आपकी आत्मा है, वही तो ब्रह्मन है, वही आत्मा ईश्वर है, वही सब कुछ है. जब आप ज्यादा खाना ले लेते हैं और शरीर की तरफ वो एक्सपीरियंस ऑफ हेवीनेस की तरफ चले जाते हैं, तो एक्चुअली यू आर नॉट प्लीजिंग योर ओन आत्मन इनसाइड, यू आर क्रिएटिंग ए काइंड ऑफ डिस्टर्बेंस फॉर इट. See, these are the angles
for which a yoga student should always focus upon. So here, when you eat half the stomach, then yes, you can go ahead with that, what you call as mitahar diet. हाँ, हमने मिताहार का पालन किया. अब ये मिताहार का एक्सप्लेनेशन देने के बाद में फिर से वो हमको अपथ्य और पथ्य के बारे में आगे देखे जाके बोलते हैं. अब वो देखो, आप जो नेक्स्ट जो आपके सामने जो सूत्र आता है, इट इज टेलिंग यू द डेफिनेशन क्लैरिटी ऑफ दैट मिताहार. अन्नेन पूरयेद अर्धम, जो हमने पिछले सूत्र श्लोक में भी पढ़ा, तो ये न तो तृतीयकम. अब यहां पर जो बात कही गई है कि जो तीसरा हिस्सा है उसको पानी से भरो. उदरस्य तुरियाशम संरक्षयेद वायु चारणे. अब इसका कैसा गलत मतलब निकाला जाता है, मैं तो इसको गलत ही बोलता हूं, बाकी लोगों के पास सफाई है देने के लिए. आधा पेट तो आपने अन्न से भर दिया, ये जो तीसरा हिस्सा जो पानी से भरने की बात की जा रही है, उसको इमीडिएटली भरने का हमारा कोई इंटेंशन नहीं है. पहली बात, द वन फोर्थ ऑफ द स्टमक विच इज टू बी फिल्ड विद द वॉटर इज नॉट द इमीडिएट अंडरस्टैंडिंग एज सून एज यू हैव योर हाफ स्टमक फूड ईटन. इट इज टू बी ईटन आफ्टर सम टाइम वेयर द आयुर्वेद प्रिंसिपल्स आर ऑल्सो फॉलो. एक घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटा, हाँ ऐसे कहा जाता है कि डेढ़ से दो घंटे के बाद में तो उल्टा पानी आपको पीना ही चाहिए याद रखकर, नहीं तो जो अन्न आपने भोजन के तौर पर कंज्यूम किया उसका जो रस तैयार होता है, वो रस का प्रॉपर एसिमिलेशन के लिए अगर आपने पानी नहीं पिया तो वो वहां पर गड़बड़ हो जाएगी, फिर अगेन द एसिडिक लेवल विल गो अप. सो दैट इज वेरी क्लियर. देन it is said here the fourth part should be kept for vayu charne, hawa ke khelne ke liye, khelne ke liye jo hai aapko usko kaise rakhna hai, empty. ab kuch translation mein maine aise padha ki wo chauthe hisse ko hawa se bhar do, to bada gussa aaya. main bola yaar hawa se kaise bharenge, hawa se kahi bhi koi pet mein kuch to bharta nahi hai. how come this has been said about this like this, how translation is so wrong. But it is very clearly written, Saurakshayed Turiyasham Saurakshayed Vayu Charane. The fourth quarter should be reserved for the movement of the air. Now, when we talk about Vayu Charane, it is not only the Saman Vayu we are talking about. We are talking about even the other Vayu like Prana and Apana. This Vayu also get disturbed if your diet is not proper. So this is how we have to understand this mitahar. So ye jo do shlok hain 21 and 22, we should understand as the definition for mitahar, which is very very important. Khas karke jitne bhi yoga student hain unko is baat ka ehsaas aur malumat honi chahiye. Next, katu amla lavanam tiktam brushtam cha dhadit takraham शाकोत्कटम तथा मध्यम तालम च पणसम तथा. अब देखो, पणस का नाम यहां पर आया, जबकि हमने वो पिछले श्लोक के अंदर हमने देखा कि वहां पर जैकफ्रूट का नाम लिखा हुआ है, और वहां पर जैकफ्रूट इस तरह से लिखा हुआ है कि आपको खाना चाहिए, और यहां पर जो लिखा हुआ है वो तो अपथ्य में आया हुआ है. तो इट इज सेइंग कटु अम्ल, हॉट एंड सोर यू कैन से, लवणम सॉल्टी, तिक्तम बिटर, भ्रुष्टम अ वन विच इज वेरी मच हीटेड और व्हाट यू कैन से कुक्ड इन दैट वे, दधि तक्रकम, बटर मिल्क एंड दही शुड बी अवॉइडेड, शाकोत्कटम. नाउ दैट वेजिटेबल्स विच आर हेवी टू ईट, तथा मध्यम, मध्य इज द अल्कोहल, and talam, tal means taad. So जो ताड का जो झाड़ होता है उसके जो पाम के जो नट्स होते हैं वो नहीं खाना चाहिए, and panasam jackfruit. और उसी के साथ साथ आगे देखो, कुलत्थम
कुलत्थ वो काली उड़ीद बोलते हैं हम उसको, हमारे महाराष्ट्र में उसका नाम कुलित कुलित बोल के बोलते हैं, अब खास करके नॉर्थ में इसको ज्यादा खाते हैं। ये दिखने में मूंग के जैसी होती है शेप में, लेकिन काला उसके ऊपर कवरेज होता है, जैसे कि उड़द हम कहते हैं, जैसे ये इडली और जो बनाते हैं ये लोग, उसमें ज्यादातर वो यूज होता है। अब ये जो उड़द है, इट इज वेरी डिफिकल्ट टू डाइजेस्ट, वन शुड लिटरली नॉट ईट। सो कुलत्थम, इवन मसूर, अक्खी मसूर, मैंने किसी को बोलते हुए सुना कि जो वेजिटेरियंस होते हैं ना, उनका चिकन है ये। मैं बोला अच्छा, ये मसूर इतना हेवी होता है। पांडुम कुष्मांडम शाख दंडकम तुम्बी कोलक पिट्ठम च कंट बिल्बम पलाशकम। आगे का भी पढ़ लेते हैं। कदम्बम जंबीरम बिंबम लकुचम लशुनम विषम, विष बता दिया इनको, और बिना लहसुन के तो हमारा खुराक बनता ही नहीं। काम रंगम पियालम च हिंग शालमली के मुकम। अब देखो, योग आरंभे वर्जयेद पथ स्त्री वहनी सेवनम। अब ये पथ यानी लॉन्ग जर्नी, स्त्री द कंपनी ऑफ द ऑपोजिट सेक्स, एंड वहनी सेवनम आग के तरफ नजदीक जाना करना, ये जो है हमको अवॉइड कर, आग के तरफ मतलब ज्यादा हीट के नजदीक जाना या ज्यादा हीट प्रोड्यूस करने वाला कर्म करना, ये सब हमको अवॉइड करना चाहिए। अब ये 23 से लेकर 26 ये चार श्लोक में क्या लिखा गया है, इन द बिगिनिंग ऑफ द योगिक प्रैक्टिस, यानी योग आरंभे, योगिक प्रैक्टिसेस वन शुड बी अवॉइडिंग, इन द बिगिनिंग ऑफ द योगिक प्रैक्टिसेस वन शुड बी अवॉइडिंग व्हाट, बिटर सोर सॉल्ट पंजेंट स्कॉर्च्ड फूड कर्ड्स बटर मिल्क हेवी वेजिटेबल्स लिकर पाम नट्स जैक फ्रूट्स कुलट्ठ मसूर पांडू कुष्मांद वेजिटेबल स्टेम्स गौड्स बेरीज कपित्थ कंठ बिल्वा पलाशक कदम्ब जांबीर बिंब लकूच लसुन लोटस स्टॉक फाइबर्स कामरंग पियाल हिंगू शालमली केमुक। सिमिलरली ही शुड बी अवॉइडिंग मच ट्रैवलिंग कंपनी ऑफ विमेन एंड बास्किंग नियर द फायर। अब इसमें कुछ चीजें तो ऐसी भी हैं जो हमको पता ही नहीं है कि वो क्या है, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीजें जो हमको पता है, खास करके वेजिटेबल्स की जो डंडियां होती हैं, वेजिटेबल्स के जो स्टेम होते हैं, वो इन्होंने अवॉइड करने के लिए कहा है। बोले नहीं, खाली पत्ते पत्ते तक ले लो और बाकी का जो नीचे का है उसको अवॉइड करो, नहीं खाओ। लेकिन कई बार मैंने देखा है मेथी चौलई ये जो सब्जियां हैं, इनकी छोटी सी जो डंडी जो है ना, वो भी तोड़कर जो है सब्जी में ले ली जाती है। तो एक दिन मैंने हमारे भाभी को बोला कि ये तो हमको जो है ना योगा के अंदर जो है हमको मना करते हैं, नहीं खाने के लिए बोलते हैं। तो उन्होंने कहा ठीक है, बट एट द सेम टाइम ये जो पत्ते में जितनी खुराक है उससे कई ज्यादा ताकतवर खुराक ये डंडियों में है। तो मैं बोला भाभी कुछ भी बोल रही हो। बोले नहीं नहीं नहीं, तुम इसके बारे में रिसर्च करो, तुमको पता चलेगा। एंड शी इज ऑल्सो लर्नेड पर्सन, सो आई हैड टू बिलीव हर एंड आई वेंट ऑन टू सी इट एंड इट वॉज क्लियर कि ये जो डंडियां जहां से पत्ती की शुरुआत होती है उसमें भी जो है फूड मतलब जो खुराक न्यूट्रिएंट्स जो है भर भर कर होता है। तो फॉर ए कॉमन मैन सिंपल इंडिविजुअल दिस इज रियली गोइंग टू बी वेरी गुड। अब यहां तक उन्होंने देखो, पहले के जो हमने तीन श्लोक पढ़े मिताहार के पहले, वहां पर हमने देखा कि व्हाट इज टू बी ईटन, जहां पर वाइट अपना ये व्हीट बार्ली राइस ये सब हमको कहा गया कि भाई ग्रीन ग्राम ब्लैक ग्राम एंड ऑल आप सब खाइए, कुछ पत्ते भी खाने के लिए कहे, कुछ फ्रूट्स भी खाने के लिए कहे, वो हमको खाने के लिए कहा, और बाद में क्या क्या नहीं खाना चाहिए ये चार श्लोकों में हमारे सामने आ गया। अब आप देखो 27वें 28वें
श्लोक के अंदर आपको फिर ये बात बता दी जाती है कि क्या खाना चाहिए और ऐसी क्या चीजें हैं जो एक योग के प्रैक्टिशनर को अपने रेगुलर डाइट के अंदर इंक्लूड करना चाहिए। नवनीतम घृतम, नवनीत आप जानते हैं दी बटर और घृत यानी घी, क्षीरम दूध, शर्कराद्यैश्च शवम गुड़म, शर्कर यानी शुगर या गुड़, पक्कर रंभाम नारी केलम दाडिंब शिवासन सवम द्राक्षा तो लवलिम धात्रिम रसम अम्ल विवर्जितम। अब देखो यहां पर ये सारी चीजें जो है हमें ऐसे बता दी जाएगी कि भाई ये चीजें जो है आपको खानी चाहिए। अब इसमें क्या क्या है, एक तो आपका फ्रेश बटर, घी, मिल्क, जैगरी आ गया, फिर राइप प्लांटेन, कोकोआ नट फ्रूट, देन पोमोग्रेनेट, ग्रेप्स, द्राक्षसम, लवली उसका ट्रांसलेशन नहीं किया गया यहाँ पे, धात्रिम, ये धात्री का नाम यहाँ पर लिखा हुआ है, मैरोबोलान, आपको पता होगा ये जो त्रिफला आप यूज करते हैं ना इसके अंदर तीन फल कौन से हैं, एक तो आंवला है, दूसरा बहरड़ा है और तीसरा हरडे है ना। अब ये यहां पर जो धात्रिम लिखा हुआ है ना वो या तो हरडे और बहरड़ा की ही जाति का कोई एक ऐसा ही बीज है जो हमको खाने के लिए आग्रह किया गया। फिर हाँ सर भाई, एक धात्री रसायन आता है, हाँ हाँ बताइए, तो धात्री धात्री का रसायन पता है मुझे बट व्हाट इज दैट धात्री। हाँ तो उसमें ये पता किया जा, आई नो धात्री रसायन में ग्रेप्स काफी कुछ डलते हैं, आंवला भी तो होता ही है, पर वो अपन वी कैन फाइंड आउट, धात्री रसायन तो बड़ी आसानी से मिल जाता है। Rather, I was thinking when I was going through this, ke one day we should take up this along with Dr. Bhide and try to understand it. कि भाई उनका उनका कहना क्या है इसमें, कि अगर कभी उनके, क्योंकि वो तो संस्कृत के जो सारे शब्द हैं जितने ड्रग्स से रिलेटेड हैं उनको अच्छी खासी मालूमात है उसके बारे में, अगर ये बात हम उनके सामने रखते हैं तो शायद he will be very helpful for us. For you as well as me, for everyone of us. Yes. So we will do that. जी यहाँ पर तो उनको ना थोड़ा फिर what we can do is कि जब ये पूरा सेक्शन खत्म हो जाए तो अपन उनको एक जरा थोड़ा एक ईमेल पहले लिख दें कि भाई ये चीजें जो है हमारे को समझ में यहाँ नहीं आ रही, ट्रांसलेशन भी नहीं दिया हुआ, तो आयुर्वेद के हिसाब से क्या है, तो आप अपने लेक्चर में पहले जरा वो कवर कर लें, तो देन ही विल बी बेटर प्रिपेयर्ड। Yes, what I will do is I will scan this and send it to him. So that he goes through it and whenever he discusses, he just shares his knowledge about this. अच्छा, अब ये जो श्लोक हुआ, इसमें लास्ट में क्या लिखा हुआ है? रस अम्ल विवर्जितम। अब ये रस अम्ल विवर्जितम मतलब जो भी फ्रूट का जो जूस होता है ना उसमें अगर खटास आ गई तो आप उसको अवॉइड करो, ये लिखा हुआ है। तो पथ्य रस जो है पथ्य है, उसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन अगर कभी उसके अंदर वो खट्टापन आ गया, और हमको ये तो पता ही है कि द मोमेंट वी टेक आउट एनी जूस ऑफ एनी फ्रूट इट शुड बी कंज्यूम्ड विद इन 10 to 15 minutes, अगर आपने उसको उससे ज्यादा देर कर दिया तो इट इज ऑफ नो यूज, इनफैक्ट इट मे बी कॉजिंग प्रॉब्लम्स ऑल्सो समटाइम्स, सो इट इज बेटर नॉट टू ड्रिंक सच काइंड ऑफ जूस। और आजकल के डेट में तो हमको सारा केमिकल वेमिकल मिला के जो है फ्रिज में रखकर लोग सामने सर्व भी करते हैं, वो कौन से नाम से अलग अलग नाम से आता है, डोंट वांट टू टेक दोस नेम्स, बट ऑल दिस दे आर वेरी रिस्की, वी शुड अवॉइड देम, नहीं पीना चाहिए। हमारे घर में भी है, फ्रिज में रहता है, और एक दिन मैं गुस्से से सब बोला तो फिर सबसे अवॉइड करना शुरू कर दिए, अदरवाइज अवर किड्स लाइक इट, बोले अब्बू कौन वो फ्रूट्स को लेके जाए, उसको वो तुम्हारा जो मिक्सर है उसके ऊपर ऐसे ऐसे करके उसको रोटेट करे, उसका रस निकाले, उतनी मेहनत करना किसने सिखाया है। हमने कहा हाँ ठीक है,
और बोले फिर बच्चे भी बोलते हैं ना कि वो जो चीज जो अवेलेबल है उसका भी तो कुछ फायदा लेना चाहिए ना। तो फिर मैंने उनको बताया कि इसको पहले पढ़ो पढ़ो, इसके पीछे क्या क्या लिखा हुआ है, क्या क्या इसके अंदर मिक्स किया गया है, और इसके अंदर जो है हमारे जो योगिक जो कल्चर है उसके अंदर क्या क्या लिखा गया है, एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड, दिस शुड बी अवॉइडेड। अब वो मेरे सामने तो खाते पीते नहीं है, लेकिन मुझे इतना पक्का मालूम है कि मेरे गैर हाजिरी में वो खाते पीते होंगे, पक्का खाते पीते होंगे। तो वी कांट अवॉइड दिस। एक बार तो आई वॉज इन्वाइटेड टू अ प्लेस टू गिव अ सेशन लेक्चर, एंड वेन वी वर सर्व जूस, तो सामने वो रियल मी का डब्बा रख दिया गया और आपको ग्लास रख दिया गया सामने। तो मैं बोला आप लोग मुझे लेक्चर देने के लिए बुलाते हैं और खिलाते पिलाते वही हैं जिसके ऊपर ये लेक्चर होने वाला है, तो इट इज बेटर दैट यू डोंट ड्रिंक इट एंड डोंट सर्व इट। अरे सर वो लेक्चर देने के लिए है, ये खाइए अच्छा लगता, खाइए आप। अब हमको रेडीमेड आपको कहां से बना के देंगे? मतलब सोचो हाउ फार द इग्नोरेंस इज प्रिवेलिंग। तो मुझे इतना बड़ा दुख हुआ, मैं बोला कैसे समझाएंगे ऐसे को, मतलब वो यहीं पर मेरे सामने ही बोल रहा है सर वो लेक्चर देने के लिए ठीक है, यहां पर आप ले सकते हैं, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। उस टाइम पे मेरे मुंह में ऐसे आ गया था, फिर आप लोग वो स्कॉच वॉच लाके रख देना था यहाँ पे, है वो भी तो लेक्चर देने के लिए ठीक है ना, कि मत पियो, हम यहाँ पर पी सकते थे। तो उनको फिर वो उस बात का तो खैर हमने ऐसा कुछ कहा नहीं, लेकिन मन में तो वही भावना आ गई। बट एट द सेम टाइम आई हैव स्पेंट सच डेज वेर आई हैव सैट विथ सच पीपल्स, नेवर ड्रैंक, बट एट द सेम टाइम आई वॉज नेवर इन डिस्कम्फर्ट बींग विथ सच पीपल सिटिंग एंड हैविंग माई जूस ओवर देयर। लेकिन आज मैं आपको यकीन से बता सकता हूं कि द वे इट हैज चेंज्ड इन द लास्ट 20 ईयर्स, इवन इफ यू सी अ पर्सन स्टैंडिंग ऑलमोस्ट 6 फीट अवे, यू विल कम अक्रॉस कि ये बंदा पिया हुआ है, इसे थोड़ा दूरी खड़े। ये इतना अवेयरनेस आ जाता है इंसान के अंदर, एंड यू विल ट्राई टू अवॉइड दैट काइंड ऑफ सिचुएशन। सो दिस वॉज वन थिंग विच आई वॉन्टेड टू ब्रिंग अबाउट, कि ये रस अम्ल विवर्जितम जो लिखा हुआ है वो सिर्फ वो रस के बारे में लिखा हुआ है, न कि ऊपर के जो जो आइटम्स लिखे हुए उसको वर्जित करने के बारे में नहीं लिखा हुआ। कई बार स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, वो लिखा बोलते हैं सर यह तो विवर्जितम वाला शब्द आया हुआ, तो मैं कहता हूँ वो खाली अम्ल रस जो है उसको विवर्जित करने के लिए कहा गया है, बाकी सब आप लोग ले सकते हो। अच्छा सर भाई, जो जहाँ जी जो जूस की बात है ना, अपन ने वैसे आयुर्वेद में पढ़ा भी था, जो क्वांटिटी बहुत ही लिमिटेड लेनी होती है एक बार में, मतलब जैसे डॉक्टर भिड़े बता भी रहे थे कि जैसे अपना सपोज एलोवेरा है या गिलोय है, इसका तो एक तोला मतलब 10-15 ml है। इवन जैसे अनार है, तो अनार का भी मैंने उनके यहाँ पढ़ा देखा था कि भाई दधी दधी माँ का जूस कितना, हम तो एक एक ग्लास, और यहाँ नॉर्थ में तो पटियाला ग्लास वगैरह है, लेकिन वो कहते हैं 15 से 30 ml बाप रे। केवल। हाँ तो एक मतलब क्या 15 से 30 ml मतलब 2 घूंट। तो हाँ, क्योंकि वो कहते हैं कि जो स्वरस है किसी भी चीज का, वो डाइजेशन में इतना आसान नहीं होता। तो वो एक क्वालिफिकेशन। हाँ, और एक बात है, खास करके यही जो लोग हैं जो वैद्य वगैरह जो हैं, वो हमको ऐसा भी कहते हैं, ताकीद करते हैं कि आप जूस पीने से अच्छा है कि आप वो फ्रूट खाया करो। वो तो है ही है जी। हाँ, तो और कई वो बार, फ्रॉम हाँ हाँ, बोलिए। ग्लाइसेमिक इंडेक्स के हिसाब से भी हाँ वो वैसे भी मतलब ये रियल एटसेट्रा जूस तो बहुत ही खराब है। नेक्स्ट इज फ्रूट जूस, और जो होल फ्रूट है वो मच बेटर है। तो हर हिसाब से वो एडवाइस तो मेरे ख्याल में ठीक है। यस यस। तो दिस दिस वॉज वन थिंग विच यू हैव एडेड इंफॉर्मेशन टू। अब इसके आगे जो चीज है अगर आप देखें वो और भी ज्यादा एक इंटरेस्टिंग है। हाँ एक और फैक्टर कि हाँ इसमें आई डोंट नो आगे शायद दिया हो, लेकिन कुकिंग का क्या प्रिंसिपल है, टू व्हाट है, डिग्री शुड द हमने फूड बी हटा, कुक। हाँ
हमने हटा प्रतिपेका में पढ़ा था कि जो बार बार गर्म किया हुआ जो खुराक है वो हमको अवॉइड करना चाहिए, सुबह का बनाया हुआ हम दोपहर में जो है उसको फिर से गर्म करके खाते हैं वो मना किया गया है। इनफैक्ट एक टेक्स्ट है, हटियोग नाम का ही टेक्स्ट है, वो हटियोग के टेक्स्ट के अंदर ऐसे लिखा हुआ है कि आपको जो भी आप खुराक पकाते हैं और उसको खाते हैं तो उसको खाने के बाद में 1.5 घंटे के बाद में जो है, मतलब वो खाना बनाया 1.5 घंटे के आसपास आपने उसको खा लिया, 2 घंटे के बाद में तो वो खाना रखना भी नहीं चाहिए आपको। करेक्ट। तो वैसे तो ये भी हाँ ऐसा कहते हैं कि खाना पकाने के 48 मिनट तक जो है उसे वाइटलिटी मैक्सिमम रहती है। ओके। आफ्टर 48 मिनट्स इट स्टार्ट्स टू लूज वाइटलिटी। ये मैंने सुना था वो दीक्षित के जो रिकॉर्डिंग्स थे ना, राजीव दीक्षित, राजीव दीक्षित के जो रिकॉर्डिंग्स हैं उसमें मैंने ये बात सुनी थी। हाँ वो शायद उसमें भी है। और मुझे ऐसा ख्याल है कि जब मैं केरल में था तो मेरे ख्याल में उन्होंने वहां भी कहा था, और ये मेरे ख्याल से हमको अष्टांग हृदय से ही कनेक्टेड किया हुआ है। ये अष्टांग हृदय में भी शायद इसका चर्चा है। हाँ करेक्ट। और तो ये, और ये हमने महसूस भी किया इसी तरह से, जैसे अपन हमें आजकल थोड़ा सा क्योंकि सर्दी है तो हमारे बगीचे में ब्रोकली हुई, गोभी हुई, मूली हुई, ये सब चीजें उग रही हैं, तो मैंने ये, अच्छा बैंगन भी उगता है, तो मैंने ये महसूस किया कि जैसे बैंगन की जब सब्जी बनाते हैं अपने अपने खेत की, तो नेचुरली तुरंत जैसे निकलता है मोटा मोटा वैसे ही किचन में चला जाता है तो सुबह बन जाता है, तो वो हालांकि बैंगन पसंद नहीं भी है उस तरह से, भरता बनता है तो ज्यादा अच्छा लगता है क्योंकि प्याज व्याज ये सब रहता है, बट वैसे बैंगन हो, लेकिन बैंगन इतना कच्चा और फ्रेश होता है कि उसको ऐसे खाने में तकलीफ नहीं होती। वेर एज जब अगर जब मार्केट से बैंगन आता है तो उस तरह से सब्जी बना के खाने में ऑलमोस्ट बहुत मुश्किल ही हो जाता है, मतलब ना ही उसको सब्जी अवॉइड ही कर लेता हूं। तो सो जो जैसे कच्चा भी लेके तुरंत खाना और पका के भी तुरंत खाना, ये तो आई थिंक बहुत बहुत जमीन आसमान का फर्क अनुभव से। हाँ दैट इज ट्रू, दैट इज ट्रू। अब लेकिन बात एक ये भी है सर भाई कि इज रॉ फूड बेटर और इज कुक्ड फूड बेटर? हाँ नहीं, आयुर्वेद क्लियरली सेज कि देर आर सर्टेन वेजिटेबल्स विच शुड बी ईटन कुक्ड। जैसे कि नेचुरोपैथी का अगर आप देखेंगे ना तो वो हमको बोलेंगे जितना आप कच्चा खा सकते हो खाओ। करेक्ट। बट एट द सेम टाइम इट इज वेरी क्लियर इन अवर वेरी टेक्स्ट ऑफ आयुर्वेदा इट इज रिटन कि सर्टेन वेजिटेबल्स शुड नेवर बी ईटन रॉ। खास करके हम लोग जो ये बोलते हैं ना सलाद वगैरह जो बोलते हैं ना, वो सलाद के अंदर आप कितना सलाद खाते हो ये भी बहुत मायने रखता है। जबकि नेचुरोपैथी कहता है कि आप बाउल भरकर पूरा सलाद ही खा लो तो अच्छा है, वही तुम्हारी खुराक बना लो, लेकिन आयुर्वेद कहता है ऐसे नहीं है। आयुर्वेद कहता है कि इतना आपको सलाद नहीं खाना चाहिए, वो आपके शरीर के लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि लॉन्ग टर्म के ऊपर जो है उसके रिजल्ट जो है आपके शरीर के ऊपर वो हानिकारक ही साबित होते हैं। तो सर्टेनली वेजिटेबल्स आर सपोज टू बी कुक्ड। हाँ ये बात जरूर है कि दे शुड नॉट बी ओवर कुक्ड। इसलिए कई बार जो है ना स्टीम कुक्ड वेजिटेबल्स का आजकल जो है थोड़ा सा एक कल्चर निकला हुआ है, मेनी पीपल ईट स्टीम कुक्ड फूड्स एंड दिस स्टीम कुक्ड फूड्स आर रियली न्यूट्रिशियस, दे आर वेरी हेल्दी एंड दैट वी शुड कंज्यूम। लेकिन स्टीम कुक्ड सबको अच्छे नहीं लगते, और मसालेदार वगैरह जो बनाए जाते हैं वो एक अलग चीज होती है। अब मेरे सामने अगर कभी कोई बोले कि ये भिंडी है हमने इसको स्टीम कुक की हुई है तुम खाओ, तो वो एक बार मैं खा भी लू, बट एट द सेम टाइम अगर कोई मसाला भिंडी बोले फ्राई की हुई, अब आप बताओ मेरे मुंह में अभी पानी आ रहा है। तो देर इज अ ह्यूज डिफरेंस। बट वेन यू टेक विद द न्यूट्रिशियस वैल्यू, भिंडी को जब फ्राई किया जाता है उसके अंदर का जो चिकट पदार्थ होता है ना वो फ्राई करते समय खत्म हो जाता है। और वही चिकट पदार्थ जो है बहुत ही ज्यादा न्यूट्रिशियस और आपके बॉडी के लिए, खास करके आपके मसल स्ट्रेंथनिंग के लिए, इट इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट इन द फूड। और अब आप सोचना शुरू करो
कि हम उसको भून भून के जो है उसमें से वो पदार्थ निकाल देते हैं। हम उसको टेस्टी बनाने के लिए जबान के लिए बहुत कुछ कार्य करते हैं, लेकिन अंदर जाने के बाद में उसका जो कार्य है वो तो पूरा खत्म ही हो गया। तो द मोर यू कुक द फूड, द न्यूट्रियल न्यूट्रिएंट, द वाइटल न्यूट्रिएंट्स, दे आर एक्चुअली एक्ज्यूम्ड इन दैट स्मोक। सो वी शुड बी केयरफुल इन दैट कुकिंग ऑल्सो। एंड देर इज देर आर मेनी यू नो क्लासेस वेर दे मेक अस अंडरस्टैंड कि विच वेजिटेबल शुड बी कुक्ड हाउ, हाउ मच इट शुड बी कुक्ड। अब उसके बारे में अपने को तो मालूम है नहीं, बट एट द सेम टाइम ये हकीकत है कि ये आयुर्वेद का जो कंसेप्ट है उसमें ये आया हुआ है कि भाई आपको कौन सी खुराक कितनी किस तरह से पकाकर खानी चाहिए। और ये है, ये है, ये फंडा पूरा क्लियर है, क्योंकि जो शाही जो पकवान हुआ करते थे जी, ऐसा कहते हैं कि उनको इन सारी चीजों की मालूमात बहुत अच्छी तरह से हुआ करती थी। अब हमारे गृहिणियों को तो इसके बारे में जितनी मालूमात उनके माँ ने बहन ने दिया होगा वो उतनी कैरी फॉरवर्ड करके लेकर आती हैं, एंड दे गेट इजिली मैनिपुलेटेड बाय दी सराउंडिंग्स विच लाइक देयर फ्रेंड सर्कल। अब वो रेसिपी है, वो रेसिपी के हिसाब से तो खुराक बन जाती है, बट एट द सेम टाइम इफ यू गो मोर टू द एंशियंट रेसिपीज ऑफ द कुकिंग फूड यू विल फाइंड द आयुर्वेदिक कंसेप्ट ऑफ कुकिंग दैट फूड इज ऑलवेज देयर। And during that time, the concept of taste was not given that much importance as it is given today. So, abhi Asha madam iske par zyada light dal sakti hai. She can tell us more about it. The bartan jisme hum khana pakate hain, they are also questionable in these times. Yes. Non-stick or pendulum. Aluminium. अल्यूमिनियम तो खैर पॉइजनस ही है, बट एट द सेम टाइम वो आजकल नॉन स्टिक वगैरह जैसे मैडम बता रही हैं, इट इज ऑल्सो अ क्वेश्चन मार्क वेदर वी शुड बी यूज इट। नो, दे आर एक्चुअली पॉइजनस, मैं बताता हूँ। हमने वो मूंग दाल का चीला बनाने के लिए सो आई वाज लुकिंग फॉर यू नो यूटेंसिल्स, तो बहुत ढूंढ ढांड के फाइनली एक अच्छे बड़े अच्छा किचन स्टोर था, तो आई वेंट देयर, आई सेड भाई मेरे को इसके लिए चाहिए, तो बोले हाँ ये भी एक नया आया है, ये आप ले लीजिए, इस पे अच्छा बनेगा। तो मैं लेके आ गया, मैंने बनाया, बनवाया और खाया। खाने के बाद आई कुड इमीडिएटली फील कि वो पेट एकदम यू नो वो हो गया। हाँ, तो शायद मैंने फिर दूसरी बार एक और दिन मैंने वो किया, सेम रिजल्ट। देन आई एक्चुअली वेंट बैक, यूज्ड जो पैन है उनके पास ले गया, तो बोले क्या हुआ? मैंने कहा जी नहीं, ये खाना जो हमने बनाया लेकिन उससे पेट गड़बड़ हो रहा है। एंड ही टुक इट बैक, ओह ही टुक इट बैक विदाउट मर्मर। ऑफ कोर्स मैंने जब लिया था उसको मैंने बोला था भाई देखो हमने इस तरह से एक्सपेरिमेंट किया है, इस चीज के लिए हमको नहीं मिल रहा, तो आप क्या कहते हो? आई डोंट नो वेदर दैट प्लेड अ रोल और नॉट, बट ही टुक इट बैक। उसका लड़का जो था ना वो सेल्स, वो नहीं लेने को तैयार था, उसने अपने मालिक को फोन किया, मालिक ने वापस ले लो। सो ही मे बी अंडरस्टैंडिंग द लॉजिक बिहाइंड दिस। हाँ, करेक्ट, वही है। अब हमको मिट्टी के बर्तन में बनाने के लिए कहा जाता है, और मिट्टी के बर्तन का, हाँ बोलिए मैम, पीतल के बर्तन जिनको कलई लगती है, अभी कलई कहाँ से लगवाएंगे? अब हमारे बचपन में थी कलई लगाने वाले भी आते थे, लेकिन आजकल तो वो उनका क्लैन ही खत्म हो गया है, दे आर नॉट टू बी फाउंड। नहीं तो मेरे बचपन के अंदर मैंने देखा है, हमारे घाटकोपर में जहां हम रहा करते थे मुंबई में, वो कलाई वाले चिल्लाते हुए आते थे और मम्मी सारे बर्तन लेके जाके उनके सामने रख देती थी, और वो बेचारा घंटा डेढ़ घंटा बैठ के वो अपने सिगड़ी के अंदर से काम करते हुए उसको कलाई वगैरह मार के करके वो दे देवे, और उसको मम्मी बारह बाकायदा बोले कि ये तू थोड़े पैसे और ज्यादा रख और नेक्स्ट टाइम पे याद से आना इतने दिन के बाद में, एंड ही यूज्ड टू कम। आप कहाँ है, वो कल्चर ही नहीं है। इनफैक्ट अभी हमारे जनरेशन को बोलेंगे क्या ऐसी कलाई हुआ करती थी, तो बोलेंगे ये क्या होता है, व्हाट इज दिस। तो इट इज लाइक एंड आई हैव सीन द डिफरेंस कुकिंग ऑफ द फूड इन द अर्दन पॉट एंड कुकिंग द सेम राइस इन द मेटल द अदर थिंग्स द प्रेशर कुकर वी कैन से। तो वो जो कह रहे थे ना आप, कि मिट्टी से कांस के बर्तन
और पीतल के बर्तन, ये सब जो है दे आर रियली न्यूट्रिशियस, बिकॉज वो बताते बनाते समय जो है ना उनका भी साथ जो है उस कुकिंग के अंदर आ जाता है. दैट द आयरन दैट वी टॉक अबाउट, जैसे कि आयुर्वेद के अंदर कई मेडिसिन के अंदर पीतल का भस्म, स्वर्ण भस्म, चांदी का भस्म, लोहे का भस्म, ये सब वो हमको दवा के तौर पे देते हैं. ये सारी चीजें हमको हमारे बर्तन में से ही मिल जाती थी. So, हमारे कोई रिश्तेदार हैं, दे बॉइल देयर मिल्क इन सिल्वर टोप, उनके पास है वो, दैट्स अ ट्रेडिशन इन द फैमिली. दे लिव हियर, ओनली पास में ही रहते हैं, एंड इट्स नॉट लाइक अ बिग बंगले में रहते हैं समथिंग, दे लिव इन अ हाउस ओनली, बट मिल्क हैज टू बी बॉइल्ड इन द सिल्वर वेसल. आई हैव ऑल्सो हर्ड वन थिंग, के जो मटका होता है पानी का मटका, उसके अंदर एक सिल्वर का कॉइन या गोल्ड कॉइन, गोल्ड कॉइन छोड़ देते हैं, उसको धोते हैं, साफ करते हैं, फिर से उसमें डाल देते हैं, और पानी जो भरा हुआ रहता है उसमें वो पानी पीते रहते हैं. वो तो मुझे समझ में नहीं आया, बोले ये कॉन्सेप्ट क्या है, बोले मटका इज आल्सो एक्सटिंक्ट नाउ. हाँ, वो है कहाँ, है कहाँ. ये जब से ये वाटर प्यूरिफायर का जमाना आ गया, वो हम लिंक कर देते हैं सीधा उसको उसके साथ में, और वही पानी, फ्रिज का जमाना है, पानी भर के फ्रिज में रखते हैं और वही पानी पीते हैं. और जो फ्रिज का पानी नहीं भी पीते होंगे उनके लिए भी तो ये सादा पानी, हमारे मुंबई जैसे शहर में तो आजकल मटके की जरूरत पड़ने के बावजूद भी कितने लोग उसको यूज करते होंगे पता नहीं है. बट एट और एक बात, आजकल के जो मटके भी आते हैं ना, दे आर मिक्सड विथ सीमेंट एंड दे आर मेड. आजकल के जो मटके भी आपको मिलते हैं ना, सीमेंट के साथ में मिक्स करके जो मिट्टी के जो है ना वो मटके बनाए जाते हैं. तो मैंने एक दिन पूछा, भाई ये प्योर मिट्टी का क्यों नहीं है, इसमें सीमेंट क्यों मिला हुआ है? बोले साहब, हम लोग ये जो ठेला आप देख रहे हो इसमें रख कर घूम घूम के बेचते हैं. आपको क्या लगता है जिधर से भी ये हमारी ये ठेले वाली गाड़ी जाती है उसके अंदर उसको धक्का मुक्की नहीं लगता होगा? लगता है. तो जब ये सीमेंट वाला बना हुआ रहता है, हम इसके अंदर सीमेंट डालेंगे ना, तो ये जल्दी टूटता नहीं है. और खाली मिट्टी का जब हम रखेंगे तो वो जल्दी टूट जाता है. तो मैं बोला, यार फिर ये तो गलत कर रहे हो तुम. बोले नहीं, आजकल यही चलता है. सी दिस इज द काइंड ऑफ द वे द अब हम ये तरक्की पे हैं या फिर वी आर गोइंग बैकवर्ड, वी डोंट नो, बट एट द सेम टाइम दिस इज द कंडीशन. एनीवेज दिस काइंड ऑफ अवेयरनेस, कमिंग बैक ऑन द कुकिंग एस्पेक्ट. So, देखिए, एक जो फैक्ट है वो ये कि योगी जो थे वो तो जंगल में ही रहते थे, तो उनको पकाने का इतना साधन नहीं था. सो लॉट ऑफ इट दे वुड बी ईटिंग शायद रॉ, पर अब जैसे हाँ कुछ चीजें अपने को पकानी पड़ती है बिकॉज दे वेरी डिफिकल्ट टू डाइजेस्ट. फॉर एग्जांपल अपना जो बीट रूट है ना, अब बीट रूट का वैसे खाओ तो बहुत मुश्किल होती है, तो उसको अगर सलाद में भी खाते हैं तो उसको बॉईल करके ही खाना पड़ता है. परंतु ये भी देखा गया है कि जो एज द फूड इज कुक्ड न्यूट्रिएंट भी गड़बड़ होते हैं और उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स से बढ़ जाता है, मतलब एसिमिलेशन इतना आसानी से नहीं होता कुक फूड का जितना कि रॉ फूड का होता है. एंड दैट ऑल्सो सीम्स टू अग्री विद द फैक्ट कि भाई अपने एंसेस्टर्स तो फॉर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम वर ईटिंग यू नो रॉ ओनली, तो शायद हमारी बॉडी जो है उस हिसाब से प्राइम्ड है. जहां आपने कहा ना कि योगी वर नॉट ईटिंग, दे वर नॉट हैविंग दी साधन टू कुक, तो वन थिंग इज देयर, दे यूज टू कुक ऑल्सो, बट एट द सेम टाइम नॉट द योगी हु इज इन टू साधना. पहली बात, आश्रम के अंदर तो कुकिंग होती है, नो डाउट अबाउट इट. लेकिन एक बात और भी बोलता हूं, जैसे हमने पढ़ा हुआ है, इस टेक्स्ट में भी पढ़ा, हट्टा प्रदीपिका में भी पढ़ा, कि योगी को जो है सांसारिक हरकतें करके अपना जीवन बिताने का बिल्कुल परमिशन ही नहीं है उसको. ही इज सपोज टू आस्क फॉर द आर्म्स एंड द फूड ऑल्सो दैट इज टेकन बाय आस्किंग फ्रॉम द अदर पीपल दैट इज टू बी ईटन. और ये प्रथा जो है ना आज भी मैं हमारे गांव में देखता हूं कि जब कोई योगी ऐसा आता है तो उसको जो हमारे घर का जो खाना होता है ना वो नहीं दिया जाता. उसको बाकायदा बिठाकर उसका जो कुछ है एप्रिसिएशन करते हुए
उसके उसको खाने के लिए जो बनाते हैं ना वो अलग खाना बनता है और उस प्रकार का खाना बना के उसको दिया जाता है। अब ये कितनी जगह पर होता है, कैसे कैसे होता है वो पता नहीं है, बट एट द सेम टाइम दिस हैपेंस। तो दिस पॉइंट केम टू माई माइंड एंड आई सेड, अब आप अगर कभी नासिक वगैरह के साइड में जो पहाड़ियां हैं, सह्याद्री की जो पहाड़ियां हैं, इन पहाड़ियों में जो ट्राइबल लोग जो रहते हैं, इन ट्राइबल लोगों के साथ में जो है ना ये योगी जन भी रहते हैं, एंड व्हेन वी आस्क देम दे सेड के दिस ट्राइबल्स कुक फूड फॉर अस एंड वी ईट व्हाट दे कुक बिकॉज दे कुक इट वेरी नेचुरली एंड उसके अंदर कुछ मतलब ऐसे हमको ऐसा लगता नहीं कि भाई और कुछ जरूरत है, इतना काफी हो जाता और उनका बना बनाया खाना हम खा लेते हैं। लेकिन आप जैसे लोग जो घूमने फिरने के लिए आते हैं पहाड़ियों के अंदर और आप लोग भी हमको कुछ देते हैं खाने के लिए, यकीन मानो हम लोग वो नहीं खाते, हम उसको जो है नेचर की तरफ सौंप देते हैं। जब ये साधु ने कहा तो मैंने बोला ऐसा क्यों करते हैं आप, तो बोले कहा कि आपका जो खुराक जो है, जो आप लोग खाते हैं, तो आप लोग आते हैं यहाँ बैठते हैं मौज मस्ती करते हैं और वो जो खाते हैं, हम जो है उसमें का अगर कभी खा भी लिए तो हमको ये एहसास हो जाता है कि कहीं ना कहीं जो उसकी जो एक्चुअल इंग्रेडिएंट जो हमको मिलनी चाहिए वो उसमें है ही नहीं, एंड दैट इज। तो ये फैक्ट जो है ना मैंने नासिक के इसमें देखा हुआ है। आई वॉज गोइंग टू त्र्यंबकेश्वर एंड देयर दिस हैज बीन शेयर्ड बाय ए योगी यू कैन से, और वो अपनी एक वहां पे एक शिव जी का मंदिर है, उसके कई थोड़े पीछे की तरफ जो कुछ गुफाएं हैं वहां पर वो बैठकर अपनी साधना करते हैं बराबर से। और वो उनको जब हमने ये बातें बताई तो बोले नहीं हम ये सब नहीं करते, ये बिस्किट विस्किट जो है ना ये तो बहुत ही हानिकारक है। आजकल वो बोलते हैं कि ये इसमें मैदा नहीं है बिस्किट के अंदर, लेकिन वो जिस तरह से भी बनाया हुआ होगा वो कुकीज वगैरह जो है, द वे दे आर कुक्ड, कुकीज को इतना भून दिया जाता है कि उसके अंदर के जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो सीधा 100% से 10% पे आ जाते हैं और 90% जो है उसमें खाली टेस्ट बाकी रह जाता है। तो ये जो चीजें जो है कुकिंग वाली जो बात आपके आपने जो उठाई, ये ऐसा है कि वो खास करके दूसरों पर डिपेंड रहते हैं और वैसे भी उनको ज्यादा खुराक की जरूरत तो रहती नहीं है, दिन में एक बार या दो बार खा लिए उनका काम हो गया, ऐसे ग्रंथों में भी लिखा हुआ है। अब यह जो हटा अपना गैरंड संहिता हम पढ़ रहे हैं ना, गैरंड संहिता में क्लियरली लिखा हुआ है कि हमको जो है दो समय खुराक बराबर खानी चाहिए, क्योंकि जो हटयोग की जो प्रैक्टिस है उसके लिए आपको वो ताकत की जरूरत पड़ती है, वो खुराक की भी जरूरत पड़ती है, तो आपको कम से कम दो समय का खाना बराबर खाना चाहिए। लेकिन अब हम हटयोगी को अगर कभी अलग कर दें तो ऐसे कहा जाता है कि जो तीन बार खाए वो रोगी है, जो दो बार खाए वो भोगी, और जो एक बार खाए उसको योगी कहते हैं। तो योगी की व्याख्या के अंदर तो एक तो ऐसा कहने के लिए तो हम कह देते हैं, लेकिन हकीकत में जब देखेंगे ना तो आपको ये क्लैरिटीज मिलेंगी ग्रंथों के अंदर कि भाई हटयोगी जो है उसको कम से कम दो बार का खुराक चाहिए ही चाहिए, लेकिन जहां कोई भक्त योगी होगा या फिर कोई और योगी होगा, that person may not be needing even twice a day. If he gets one full meal in a day, that is more than enough to keep him hale, hearty and healthy. और ये मैंने आजमा कर देखा हुआ है अपने आप पर। हम जब रमजान का महीने के अंदर जब हम उपवास रखते हैं, सुबह तो हम लोग अच्छा बोलते हैं ना, जैसे हमारे बम्बैया भाषा में बोलते हैं दबा के खा लिया, तो दबा कर खा लेते हैं। और मैंने ये देखा है कि हमारे कम्युनिटी के अंदर जब शाम को जब हम उपवास छोड़ते हैं तो मानो जैसे खुराक कभी देखी नहीं उसके ऊपर टूट पड़ते हैं, ऐसे भी देखा है। और कुछ लोग जो है वो सैंक्टिटी मेंटेन भी करते हैं। तो मैंने उपवास छोड़ने के लिए जो एक खजूर से हम उपवास छोड़ते हैं वो छोड़ दिया और मैंने कुछ दिन के लिए ना इसको एक्सपेरिमेंट किया। बिलीव मी आई वॉज हैप्पी, मोर कंटेंटेड and more spiritual when I was having that only one meal throughout the day and just releasing the fast in the evening just for the sake of releasing it and not eating anything. aur pani to din bhar peete nahi hai isliye jitna ho sakta tha pani ke upar rehte the fir puri raat. aur isse jo hai no doubt sharir aise aise ho gaya lekin ye ehsaas ho gaya ki jo sufis the ya fir jo guru yogis hain ये सब लोग जो है अपनी खुराक को किस लिए मिनिमम रखते हैं, किस लिए उसको मिनिमाइज करते हैं, ताकि वो
बाहरी दुनिया के लिए उत्तेजित ही ना हो, वो स्टिमुलेशन, वो अंदर से वो इस प्रकार की इच्छाएं पैदा ही नहीं हो कि भाई उनको ये कार्य करना है, और वो rather than suppressing it, they were leading it to sublimation. हम इसको suppressing भी नहीं बोलेंगे. So they led it to that sublimation, and that sublimation attitude helped them to retain their yogic values, and they were practicing this way. तो आपके cooking की जब बात आ जाती तो ये भी बात उसके अंदर आप उसको connect करके रख सकते हैं. तो ये जो वन मील अ डे वाला जो है ना, एक्चुअली वैसे आयुर्वेद में भी मैंने कहते हैं, एक जगह मैंने देखा है तो वो कहते हैं कि जो मेन मील ऑफ डे शुड बी मिड डे, यानी 11-12 बजे के आसपास जो है मेन मील खा लीजिए, और फिर बाकी समय आप छोटी छोटी मील ले लीजिए, है ना. मतलब जो भी छोटे के हिसाब से खाखरा ले लिया या फ्रूट ले लिया या यू नो छोटा कुछ स्नैक ले लिया. तो आई फील दैट इज अ वाय मीडिया, क्योंकि हम शहरों में रहते हैं तो हवा इतनी अच्छी तो है नहीं कि हमको प्राण मिल सके, तो खाना तो पड़ेगा. जैसे हम मुंबई में इंस्टीट्यूट में, योग इंस्टीट्यूट में 4 बार का हमारी प्रथा थी, है अभी भी. तो आई फील कि द वे दीज प्रिंसिपल्स कैन एक्चुअली बी इंटीग्रेटेड इज कि एक मेन मील मिड डे पे हो जाए, जैसे आपने भी आपने थोड़ा रमजान के दिनों जल्दी में किया, और शाम को छोटी हो जाओ, बीच बीच में आप फ्रूट या खाखरा इस तरह से खाते रहे, तो शहर में रह के भी अपन उस चीज का शायद मतलब फॉलो कर सकते हैं. बिल्कुल कर सकते हैं. इनफैक्ट मैं हमारे जो गुरुजी हमेशा बताया करते थे, वो कहते थे कि तुम लोग सुबह साधना करते हो, प्रैक्टिस करते हो, और प्रैक्टिस करने के बाद में हेवी मील कभी भी नहीं लेना चाहिए. यू ऑलवेज हैव लाइट ब्रेकफास्ट, और फिर जो दोपहर का जो खाना होता है वो आप अच्छी तरह से खा लो, जैसे मैंने अभी कहा दबा के खा लो. और वो शाम के खाने के लिए वो भी अगेंस्ट ही थे, लेकिन वो ये कहते कि संध्या होने से पहले जो है अगर आपको ऐसा भूख लगती तो हल्का सा नाश्ता कर लिया करो, लेकिन जितना हो सके अवॉइड करो, जितना हो सके अवॉइड करो. अब वो कहें कि शाम को जो है थोड़ा सा फल फ्रूट खा लिया, या थोड़ा सा भेल वेल बना के खा लिया, कुरमुरा वगैरह खा लिया, इस तरह नट्स खाने के लिए कहा करते थे ज्यादा, बोलते थे कि वो थोड़ा सा खा लिया बस हो गया. लेकिन एक बार बत्ती जल गई तो उसके बाद में वो कहते थे कि बिल्कुल खाना नहीं खाना चाहिए. अब ये देखो जैनिज्म के अंदर यही रूल फॉलो होता है. they completely avoid it, they do not eat it. तो ये जो है अलग अलग फंडा है, but at the same time ये जो 3-4 तरीके के जो rules regulations आते हैं खाने के लिए, ये सब अच्छे हैं, कोई गलत नहीं है. जो गलत है वो ये है कि जब भी खाया गले तक भर के खाया. Now that is dangerous. तो पहली बात तो वो आधा पेट खाना, और उसके सही समय के बाद में पानी भी पीना, और बाकी का हिस्सा ये एसिमिलेशन के लिए खाली छोड़ देना. और इस तरह से अगर करें ना, तो मैं आपको यकीन दिला के बोलता हूं कि वो इंसान को व्यायाम की जरूरत ही नहीं, वो खाली योग साधना करे, वो बहुत ही चुस्त फुर्तीला योग में बना रहेगा. उसको जितना योग के लिए चुस्ती फुर्ती चाहिए वो बनी रहेगी उसको वहां पर कहीं पर. नहीं तो क्या हो जाता है कि बिकॉज ऑफ ईटिंग हैवी फूड यू बिकम मेंटली एंड फिजिकली सो मच तामसिक कि आपको कोई काम करने की इच्छा ही नहीं होती है. नाउ दैट मींस द होल एनर्जी हैज बीन डाइवर्टेड टुवर्ड्स द डाइजेशन ऑफ द फूड. देन हाउ कम योर हैंड्स एंड लेग्स विल टेल यू कि भाई तुम कुछ काम करो, आपको लगेगा सुस्ती आ रही है, खाना खाने के बाद में सुस्ती आती है बोलते हैं हम लोग. तो कहीं ना कहीं कारण ये है. So this is the way we should understand the overall understanding. और कोई भी डायट यही सही डायट है ऐसे नहीं हो सकता, क्योंकि हर लोकेलिटी हर रीजन के हिसाब से उस प्रांत में उगने वाला फल फ्रूट अनाज उस शरीर के लिए ज्यादा उपयुक्त है, rather than going for understanding the other place. अगर कभी मुंबई में रहने वाला ये बोलेगा कि नहीं मेरे को साउथ इंडिया का इडली सांभर ही चाहिए, तो उसके लिए वो
may not be right. So he should understand what is the staple diet of this Western region. And he should be slowly getting acclimatized to that. And that is where how he will be able to sustain. Exactly. So said and done. Let us come to the next one, the 28th one. It says, Ela, Jati, Lavangam, Cha, Paurusham, Jambu, Jambalam, Haritakim, Cha, Khajuram, Yogi, Bhakshanam, Achare. हमारे क्लास में एक स्टूडेंट ने पूछा, बोले सर ये जो खजूर है वो तो गल्फ में ही मिलता है, हमारे यहाँ तो प्रोड्यूस नहीं होता है, तो यहाँ पर खजूर का नाम कैसे आया टेक्स्ट में? तो उस टाइम पे टीचर ने कहा, अखंड भारत की जब बात की जाए तो अखंड भारत के अंदर तुम्हारा आधा पर्शियन गल्फ आ जाता है. सो टेक नोट ऑफ दैट खजूर वॉज वन ऑफ द प्रोड्यूस ऑफ इंडिया ओनली. आज जो हमारा इंडिया है वो आधे से भी कम हो गया है. तो दैट इज नॉट द इंडिया दैट वॉज द अर्लियर अंडरस्टैंडिंग. सो दिस इज हाउ वी हैव टू टेक इट. तो अ योगी शुड ईट फ्रेश बटर, घी, मिल्क, शुगर, शुगर केन, जैगरी, राइप प्लांटेन, कोकोआ नट फ्रूट, पोमोग्रेनेट राइस, ग्रेप्स, लवली, धात्री दैट इज मायरोबोलान, जूस विच इज नॉट सोर, कार्डमम, नटमेक, क्लोव्स, पौरुष, रोज एप्पल, जाम्बल, हरितकी एंड डेट्स. सो दीज आर द थिंग्स विच हैज बीन टोल्ड टू कंस्यूम. 29th वाला श्लोक करके आज के लिए हम फिर रुक जाएंगे. इट सेज लघु पाकम प्रियम स्निग्धम तथा धातु प्रपोषणम मनोभिलषितम योग्यम योगी भोजनम आचरेत. सिमिलरली अ योगी शुड बी ईटिंग द फूड विच इज इजिली डाइजेस्टेबल. अब कई बार ऐसे होता है कि हम जैसे आप ब्रिंजल की बात कर रहे थे, ब्रिंजल चबाकर खाकर जब पेट में चला जाए इट इज नॉट इजिली डाइजेस्टेबल. तो ऐसे कई दूसरे भी वेजिटेबल्स हैं, फूल फ्रूट्स हैं, जैसे पाइनएप्पल की मैं बात कह रहा था, फिर उसके बाद में पपैया की बात ले लो आप, और उसके साथ साथ जो है आप जैक फ्रूट की बात ले लो. दीज आर नॉट इजिली डाइजेस्टेबल. ऑफकोर्स दे शुड बी एग्रीएबल, सॉफ्ट एंड स्टिकी. दिस नरिशेस the elementary substances of the body and which is desirable and proper. अब ये बात कहकर हमको ऐसे लगता है कि डाइट हो गया, लेकिन नहीं. अब जो तुम पूछ रहे थे ना कि कैसे पकाकर खाना चाहिए, वो कैसे होना चाहिए, तो अगर आप अगला 30वां श्लोक देखो, कठिनम दूरितम पूतम उष्णम पर्युषितम तथा अति शीतम च अति उष्णम भक्षम योगी विवर्जयेत. अ योगी शुड अवॉइड द फूड दैट इज हार्ड, पोल्यूटेड, प्यूट्रिड, प्रोड्यूसिंग हीट इनसाइड द बॉडी, स्टेल एंड एक्सट्रीमली कोल्ड एंड एक्सट्रीमली हॉट. ज्यादा गर्म, ज्यादा ठंडा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, यहां तक कि वो पोल्यूटेड वातावरण का हो वो भी हमको नहीं खाना चाहिए. दैट वन विच इज प्रोड्यूसिंग लॉट ऑफ हीट इनसाइड द बॉडी we should not be eating that. ये सब आपको जो है उन्होंने वर्ज करने के लिए कहा है. और इसके साथ साथ ऐड करते हुए प्रातः स्नान उपवास आदि काया क्लेश विधिम तथा एकहारम नीरा आहारम यामंते च न कारयेत. एकहारम भी अवॉइड करने के लिए कहा है, नीर आहारम वो भी अवॉइड करने के लिए कहा गया है. अब प्रातः स्नान अर्ली मॉर्निंग बाथ शुड बी अवॉइडेड. इवन फास्टिंग इज सेट टू बी अवॉइडेड. एनीथिंग दैट कॉजेस फटीग शुड बी अवॉइडेड. सिमिलरली अ पर्सन शुड अवॉइड ईटिंग वंस अ डे, यानी एक बार जो खाना खाने के लिए जो कहा गया है वो मना कर रहे हैं, नहीं यू शुड नॉट ईट वंस अ डे, और नॉट ईटिंग एट ऑल बिल्कुल नहीं खाना, और ईटिंग अगेन विद इन 3 hours. याम अंते, याम का पीरियड ही होता है 3 घंटे का. 3 घंटे का पीरियड आपका खत्म नहीं और आप फिर से कुछ ना कुछ खाने की कोशिश में हो. इनफैक्ट आजकल तो ट्रेंड है हमारे घर में जो है ऐसा, ये जो टेबल है, टेबल के ऊपर जो है ना
वो नट का बॉक्स रखा हुआ है, आते जाते बच्चे निकालते हैं खाते दिन भर। और मैं भी देखता रहता हूँ यार ये तो गलत है, हमको तो कहा जाता है कि सुबह खा लिया दोपहर में खाओ, दोपहर में खा लिया चलो भूख लगी शाम को खा लो, ये घूमते फिरते खाते रहते चलो नुकसान कुछ नहीं है लेकिन गलत है। फिर फ्रूट का रखा हुआ है टोकरी वहां पे, आते जाते वो बच्चे ने देखा उसमें से निकाला सीधा शुरू हो गया। फिर मैं बोलता अरे भाई कम से कम धो के तो खा लो उसको फिर से एक बार है? वो उठाया एप्पल सीधा मुंह में लगा दी। अब ये सारा जो ट्रेंड है कहीं ना कहीं हमको समझना चाहिए कि वो चीज को देखने के बाद में ये खाने की चीजें और खाने की इच्छा होता है। आजकल ये चिप्स के पैकेट मिलते हैं, कहाँ जा रहे हैं पिकनिक जा रहे हैं तो रस्ते में चलो खाते खाते कुछ जाएंगे, नाश्ता सुबह दबा कर कर लिया, फिर भी जो है बस में बैठे बैठे कुछ मुंह में चम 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 करने के लिए चाहिए तो उठा लिया और लग गए शुरू हो गए, कहीं चिक्की खा रहे हैं तो कहीं वेफर खा रहे हैं, सब कुछ खा रहे हैं। दिस इज वेयर वी आर नॉट, वी आर डूइंग द सत्यानाशी ऑफ अवर ओन बॉडी। सो all this in between eatables should be strictly avoided, and this is what is said here very clearly that eating one time is also avoided, eating again and again within 3 hours yam ante yani din mein samjho apne 4-5 time kha liya, even that has been told to avoid. Niraharam bilkul nahi khana, fasting tak karne ke liye unhone mana kar diya. So this is, these are the views of Gheranda Muni. Of course, there can be always critical points to it, critical understanding to it, and we can according to ab humko ye pata nahi ki Gheranda Muni ne kaun se prant mein rehkar ye text likha, wahan par kya lagu hota hai, aur hum jis prant mein reh rahe hain wahan par kya lagu hota hai, to hamare prant ke hisab se humko kya khana chahiye, aur unhone jo likha wo wahan ke log